ये आए हमारे न्यू इंजेक्टर, ये इंजेक्टर ये अब लगा लेना गया, और जो पुराने इंजेक्टर निकाले ना वो ये है, ये इंजेक्टर इसके इंजेक्टर दो नहीं कहते थे, ये दोनों इंजेक्टर हमने निकाल लिए। ये इंजेक्टर इसका एक इंजेक्टर सेंटर वाले लगे हुए, 1 और 4 नंबर निकाले। इसकी थ्रोटर खोल लिया तो थ्रोटर की हालत चेक करवा, ये चेक करो। फिर कई लोग कहते हैं कि हाइब्रिड गाड़ियों की ट्यूनिंग होती ही नहीं है। जो लोग कहते हैं ना कि हाइब्रिड गाड़ियों की ट्यूनिंग नहीं होती, ये उनके लिए उनकी गाड़ी है। जिस बंदे की गड्डी है वो कह रहा है कि हाइब्रिड गड्डी की ट्यूनिंग नहीं होती। इस गड्डी ने की चलो स्टार्ट कर दी हमने, इंजेक्टर लगा दिया नए गाड़ी की। मैं आपको चेक करवाता, लाइटें शाइटें क्लियर है गाड़ी की। गाड़ी के अंदर कोई मिसिंग नहीं है। स्कैनर के ऊपर आप रीसेट कर रहे हैं हम इसको सारे को, और मैं आपको बाहर से भी चेक कराता। गाड़ी में कोई मिसिंग नहीं है। पहले हमारे 2 सिलेंडर नहीं चले थे, 1 और 4 नंबर। ये गाड़ी खड़ी है, बिल्कुल स्मूथ खड़ी है, गाड़ी के अंदर कोई मिसिंग नहीं। इसका मसला ये था 1 और 4 नंबर का ना इंजेक्टर खराब था, वो डाला है तो गाड़ी हमारा मीटर भी साफ़ है और गाड़ी भी